ಕಥಂ ನ ದೇವದತ್ತಸ್ಯ ಯಜ್ಞ ದತ್ತವದಾಖ್ಯಯ ಅತ್ರ ಸಂಕೇತಿತತ್ವಾಚ್ಛೇತ್ ಸಂಕೇತೇನಾತ್ರ ಕಿಂಕೃತಂ. ಆ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉಠತಾ ಹೇ ಭೈ, ಜಬ್ ಆಪನೆ ಶಬ್ದ ಔರ್ ಅರ್ಥ ಕಾ ಪರಸ್ಪರ ಭಿನ್ನತ್ವ ಖತಮ್ ಕರ್ ದಿಯಾ, ಕಹ ದಿಯಾ ಕಿ ವೋ ದೋನೋ ಏಕ್ ಹೀ ಹೈ, ಏಕ್ ಸತ್ತಾ ಕೀ ವನ್ ಇನ್ಕಾ ಸಂಬಂಧ ನಹೀ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಹೈ. ತೋ ಶಬ್ದಾರ್ಥ ಕಾ ಪರಸ್ಪರ ಭಿನ್ನತ್ವೇ ಜೊ ಮನೆ ಅಭಿನ್ನತ್ವೇ ಯಾ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಶಬ್ದಾರ್ಥ ಪರಸ್ಪರ ಜೊ ಹೈ ಏಕ್ ನಿತ್ಯ ಚೇತನ ಕೆ ವಜಹ ಸೇ ಅಭಿನ್ನ ಮಾನ್ನಾ ಪಡಾ, ಯೇ ಕಲ್ ಸಿದ್ಧ ಕಿಯಾ ಥಾ, ಯಾ ಭಿನ್ನತ್ವೇ ದೇ ದಿಯಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಅಭಿನ್ನತ್ವ ಬನಾನಾ ಚಾ. ಅಭಿನ್ನತ್ವೇ ಯಜ್ಞದ ರೂಪ ಅನುಪೂರ್ವಿತಃ ದೇವದಸ್ಯ ವ್ಯಕ್ತಿರ್ ಬೋಧ ಕಥಂ ನ ಭವತಿ. ಯಜ್ಞದತ್ ಕಹಾನೆ ಸೆ ದೇವದತ್ ಕವಿ ಬೋಧ ಹೋನಾ ಚಾಹಿ, ಏಕ ಹೀ ಚೇತನ ಹೈ ನಾ. ಹಮ್ ಯಾ ಯಜ್ಞದತ್ ಗಏ ದೇವದತ್ ಗಏ ಕುಚ್ ಭೀ ಕಹೆ ಕಿಸಿ ಭೀ ಶಬ್ದ ಸೆ ಕಿಸಿ ಕಾ ಭೀ ಬೋಧ ಹೋನೆ ಲಗ್ ಜಾ, ಜಬ್ ಏಕ ಹೀ ತತ್ವ ನಹೀ ಥೆ. ಯೇ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉಠಾ ಭೈ, ಸಬ್ಕಾ ಏಕ ಹೀ ನಾಮ ಹೋ ಜಾಯೆ, ಏಕ ಹೀ ಹೈ ನಾ ಸಬ್, ಶಿವ ಹೀ ಹೈ, ಯಾ ಕೋಯಿ ಭೀ ಶಬ್ದ ಬುಲಾ ಕೋಯಿ ಭೀ ಆ ಜಾಯೆ, ಫಿರ್ ಐಸಾ ವಾರ್ ಕ್ಯೂ ನಹೀ ಹೋತಾ. ಕಥಂ ನ ಭವತಿ ನ ಚ ಯಜ್ಞದತ್ತ ಅನುಪೂರ್ವಿಯಾ ಯಜ್ಞದತ್ತ ವ್ಯಕ್ತೌ ಸಂಕೇತೋ. ಯದಿ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ಕಹೆಗಾ ತೋ ಜವಾಬ್ ದೇತೆ ಭೈ ಐಸಾ ಹೈ ಯಜ್ಞದತ್ತ ಯ ಜ ದ ತ ಹೈ ನಾ, ಯೇ ಶಬ್ದ ಈ ಅನುಪೂರ್ವಿ ಅಕ್ಷರಂ ಕೋ ಸುನ್ ಕರ್ಕೆ ಹೀ ವೈ ಯಜ್ಞದತ್ತ ನಾಮ ಕಾ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹೈ ಜವಾಬ್ ದೇಗಾ. ಅನುಪೂರ್ವಿ ಕ್ರಮ ಜೊ ಹೈ ಅಕ್ಷರಂ ಕೀ ವೋ ಮಹತ್ವಪೂರ್ಣ ಹೈ, ಉಸ್ಮೇ ಏಕ್ ಶಕ್ತಿ ವಿಶೇಷ ಹೈ, ಉಸ್ಸೆ ವೈ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕಾ ಹೀ ಸಂಕೇತ ಹೋಗಾ, ದೂಸರೆ ಕಾ ನಹೀ ಹೋಗಾ. ವೋ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉಠಾ ತೋ ಸಂಕೇತ ಭೀ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಬತಾ, ಇಸೆ ದೇವದ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕಾ ಬೋಧ ನಹೀ ಹೋತಾ, ಯಜ್ಞದತ್ತ ಸೇ ವೋ ಬೋಧ ಹೋ ಜಾಯತೆ ನ ದೇವದತ್ತ ಇತಿ ಚೇತ್ ತರಿ ಇದಂ ತಾವತ್ ವಕ್ತವ್ಯಂ ಯ ಸಂಕೇತ ಸ ತರ ಬೋಧೆ ಕಿಂ ಕಾರ್ಯಂ. ಬೋಧ ಮೇ ಸಂಕೇತ ಕಾ ಕ್ಯಾ ಕಾರ್ಯ, ಕಿಸ್ ಢಂಗ ಸೆ ಬೋಧ ಕರಾತಾ ಹೈ ಸಂಕೇತ. ನೈಯಾಯಿಕ ಲೋಕೆ ಕೋ ಬೋಲ್ತೆ ನಾ ಅಸ್ಮಾತ್ ಶಬ್ದಾದ್ ಅಯಂ ಅರ್ಥ ಬೋಧವಿದ್ ಈಶ್ವರ ಸಂಕೇತೋ ಶಕ್ತಿ. ಅಮುಕ್ ಪದ ಸೆ ಅಮುಕ್ ಅರ್ಥ ಹೀ ಬೋಧ ಹೋವೆ, ಯೇ ಅರ್ಥ ಹೆಚ್ಚು ಪಹಲೆ ಸೇ ಈಶ್ವರ ಕಾ ಸಂಕೇತ ಹೋ ಚುಕಾ ಹೈ, ವಹಿ ಸಂಕೇತ ವಾಸಂ ಚಲಾ ರಹೆ. ಔರ್ ಕೋಯಿ ನಯಿ ಶಬ್ದಾದಿ ಭೀ ಬನ್ ರಚನಾ ಭೀ ಕರ್ ಲೇತೆ ಹೈ ವ್ಯಾಕರಣ ಆದಿ ಸೆ ಭೀ, ವಹ ಭೀ ಉಸ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮೇ ಈಶ್ವರ ಹೀ ಪ್ರೇರಣಾ ದೇಕರ್ ಪ್ರಚಾರ ಕರ್ ದಿಯಾ. ಇದೆ ಭಾಷಾ ಹಮ್ಲೋ ಬದಲ್ ಲೇತೆ ಹೈ, ಭಾಷಾ ಭೀ ಬದಲ್ ರಹೆ ಹೈ. ಏಕ್ ಜಮಾನೆ ಅಮೇರಿಕಾ ಮೇ ಕಹತೆ 150 ಸೇ ಉಪರ್ ಭಾಷಾಯೇ ಥೀ, ಅರೆ ಸಾರೀ ಭಾಷೆ ಖತಮ್, ಏಕ್ ಹೀ ಭಾಷಾ ರಹ ಗಯಾ. ಆಜ ಆಪಕೆ ದೇಶ ಮೇ ಭೀ ಇಸಿ ತರಹ ಸೇ ಹೈ, 60-70 ಭಾಷಾಯೇ ಹೈ. ಕಿಸ್ ದಿನ ಆಯೇಗಾ ಯೇ ಸಬ್ ಮಿಟ್ ಜಾಯೇ, ದೋಬಾರಾ ಸಂಸ್ಕೃತ ಆ ಜಾಯೇ, ಸಬ್ ಏಕ್ ಹೀ ಭಾಷಾ ಸಂಸ್ಕೃತ ರಹ ಜಾಯೇ. ಹೌ ತೋ ಹೈ, ಯೇ ಚಕ್ರ ಹೈ, ಪಹಲೆ ಏಕ್ ಜಾಯೇ ಸಂಸ್ಕೃತ ಸಂಸ್ಕೃತ ಆ, ದೂಸರೆ ಥೇ ಹೀ ನಹೀ. ಅಬ್ ಯೇ ಹೈ ಥೋಡೇ ಥೋಡೇ ದಿನ ಯೇ ಭೀ ಆಯೇಂಗೆ ಚಲ ಜಾಯೇಂಗೆ. ಸಂಸ್ಕೃತ ಲಾಖೋ ಸಾಲ ಥಾ, ಯೇ ತೋ ಹಜಾರೋ ಸಾಲ ಭೀ ನಹೀ ಹುಯೇ ಬೇಚಾರೋಂಕೋ, ಥೋಡಾ ಔರ್ ಜೀನೆ ದೋ ಇನ್ಹೇ ನಹೀ, ಅಭೀ ತೋ ಬಚ್ಚೆ ಹೈ, ಪೈದಾ ಹೀ ಹುಯೇ ಹೈ. ಔರ್ ಲಾಖೋ ಸಾಲ ಓ ರಹೇಗೆ ತೋ ಬುಡ್ಡಾ ಹೋ ಗಯಾ, ಸಂಸ್ಕೃತ ಬೂಢಿ ಹೋ ಗಯಿ, ಸಂಸ್ಕೃತ ಭಾಷಾ ಬೂಢಿ ನಾನಿ ಹೈ ವೋ ತೋ. ಅಭೀ ತೋ ನಾತೆ ಪೋತೆ ಬಚ್ಚೆ ಬೇಚಾರೇ ಛೋಟೇ ಛೋಟೇ, ಅಭೀ ತೋ ಥೋಡಾ ಔರ್ ಜೀನೆ ದೋ, ಫಿರ್ ಅಪ್ನೆ ಆಪ್ ಚಲೇ ಜಾಯೇಂಗೆ. ಇರೋ ಭೀ ಜವಾನ್ ಬನ್ ಗಯಾ ಆಯೇಗೀ ದೋಬಾರಾ. ते जो संकेत है, संकेत का क्या कार्य बताइए, पूछा. कथम यज्ञदत्ताख्यया यज्ञदत्तवत् देवतस्य न बोधः, श्लोक में है ना, किस प्रकार से यज्ञदत्त ना शब्द का उच्चारण करने से यज्ञदत्त के समान देवदत्त का बोध क्यों नहीं होता. तब पूर्व पक्ष ने अत्र संकेतत्वात्, अरे यज्ञदत्त शब्द का यज्ञदत्त रूपार्थ में ही संकेत हो चुका है, अन्य अर्थ उससे बोध ही नहीं होगा, इसे दूसरा कहां से आ जाएगा. अतः सिद्धांती ने पूछा, संकेत न तो किं कृतम, संकेत से क्या किया गया बताओ, क्या इन दोनों का संबंध बताया गया है, अमुक शब्द का अमुक अर्थ के साथ कोई संबंध जोड़ा है. संकेत का मतलब क्या, संकेत किया गया का मतलब या तो शब्दार्थों का संबंध जोड़ा गया, यह अर्थ करना पड़ेगा. ये संबंध भी है तो कैसा संबंध बताओ, संयोग है कि संवाय है कि तादात्म्य है, स्वरूप है कि कौन सा संबंध है. अब ये कहता है शब्दार्थ संयोगश्चेत, अगले श्लोक में देखिए,
यहाँ तक की टीका भी हो गई। तरीदम ताद वक्तव्यम यत्व संकेत से तर्बोधे किं कार्यम, किन शब्दार्थ संयोग को विधेयते संकेत है ना, क्या शब्द और अर्थ का संबंध जो विधान किया जा रहा है संकेत और संयोग रूप संबंध विधान किया जा रहा है, ये प्रश्न है। वो अगले श्लोक का शुरू में देखिए, संयोगश्चित् न दूरेषु मूर्तामूर्तेषु युज्यते शब्दस्योच्चारित ध्वंसात् नष्टानष्टद्वयेन च। संयोग संबंध यदि कहते हो ये नहीं हो सकता, कि शब्द कहाँ है और अर्थ कहाँ है पहले बता चुके हैं। शब्द कहाँ है मुख में है, अर्थ कहाँ है धरती पर सामने पड़ा हुआ है, इन दोनों का संयोग कैसे होगा? हिमालय और विंध्याचल का जैसा संयोग नहीं हो सकता, ऐसे दूरस्थ दो पदार्थों में संबंध कभी संयोग संबंध तो नहीं हो सकता। और दूसरी बात, आपके ये सिद्धांत है शब्द तो तीन क्षण रहता है नष्ट हो जाता है। शब्द में उन्हें बताया वीची तरंग न्याय, कदम मुकुल न्याय से शब्द उत्पन्न हुआ नष्ट होते दूसरा शब्द को पैदा करता है, ऐसे हमारे यहां से कहा हुआ शब्द उत्पन्न नष्ट होते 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 आपके पास पहुंचता है। इसलिए क्या इस तरंग का धीरे दूरी दूरी जाते क्या होता है खत्म, आगे सुने नहीं तो आकाश में लीन हो जाता है, कारण मिलय हो गया, स्वरूपगत नाश हो गया। इसलिए तो यंत्र बना दिए ऑल इंडिया रेडियो है ना, और आपकी टीवी वाले और मोबाइल वाले ये बड़े बड़े टावर डाल दिए हैं, टावर में मशीन लगा रखे हैं, वो उस तरंग को तीव्र बना के भेजता है, वहां से पकड़ा और इधर तीव्र बना के भेजा, नहीं तो दिल्ली से आते तो खत्म ही हो जाएगा, कौन पकड़ पाएगा उसे। लेकिन उसे डीटीएच बना दी, डीटीएच छोटा अपने अपने लगा लो पट पकड़ लेगा जल्दी, बड़े साफ पकड़ेगा, अनेक चीज बना लिए हैं। विदेशों में तो कुछ भी जरूरत ही नहीं है, जहाँ आपकी टीवी है टीवी के ऊपर ये रख दिया है, एक छोटी सी टीवी, ये डिब्बी है डिब्बी में गोल बना रखा है, उधर से सारे चैनल पकड़ लेता है, प्राइवेट साइवेट सब, वहाँ तो सब फ्री है, टावर है बड़े बड़े, यानी इतने वो जो ग्रहण करेंगे चीज शक्तिशाली बना दिया, घर में छोटा सा चीज रख दो चार तरफ बर्फ के कारण पूरा बंद रहता है, अंदर टीवी देखते रहते हैं, और या तो बंद करी नहीं, बंद करने पर टीवी में फुट फुट होने लगता है, मोबाइल पकड़ नहीं पाते, अभी टेक्नोलॉजी बहुत पिछड़ी हुई है ना, फर्स्ट जनरेशन सेकेंड जनरेशन 1G 2G बोल रहे हैं ना 3G, वहां तो 8G आ गया, अब तो यहाँ 5G भी नहीं आया अभी तक, 3G में ही खटरपटर हो रहा है, 8th generation जीवन जनरेशन होता है, फर्स्ट जनरेशन बहुत ऑर्डिनरी था, सेकेंड जनरेशन थर्ड जनरेशन 4G 5G तक को शहरों में तो चल भी है कुछ जगह। मंत्री ने तय इसलिए कह दिया भाई संयोग कहते हो तो नहीं हो सकता, दूरस्थ दो पदार्थों के बीच संयोग हो नहीं सकता, क्यों एक मूर्त और दूसरा अमूर्त इसलिए भी नहीं हो सकता, शब्द क्या है अमूर्त है और घटपट वस्तु कैसे है मूर्त है, इन दोनों का संयोग नहीं हो सकता, और तो शब्द का उच्चारण करने के बाद ये ध्वंस हो जाता है, घट शब्द तो नष्ट हो गया, घट पार्थ सामने में बैठा हुआ है तो दोनों का संबंध कैसे होगा, नष्ट और अनष्ट का संबंध कैसे हो सकता, नहीं हो सकता, नष्टानष्टद्वये न च, इस तरह से कहा। इसकी देखो टीका, ननो न तत्व न संभवती, ये बात नहीं हो सकता, शब्द अर्थ संयोग रूपा विधान संबंध संकेत के द्वारा नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, ये तो ही यज्ञ शब्द उच्चारण करता मथुरायाम वर्तते व्यक्तिश्च यज्ञ पाटलिपुत्र इति शब्दार्थ दूरस्थत्वात् न संयोग अवसर कि यज्ञ दत्त ऐसा बोलने वाला कहाँ खड़ा है मथुरा में, और यज्ञदत्त जो सुनने वाला वो अपने नाम कहाँ सुन रहा है पाटलिपुत्र पटना में, ये अत्यंत दूर में रहने वाले, ऐसे शब्द और अर्थ का संयोग कैसे होगा। दूसरी बात अन्यच्चा वो यह है कि मूर्धा मूर्त और संयोग संबंधों ने घटते, एक मूर्त है यज्ञदत्त आदमी और उसके जो नाम है जो शब्द है वो अमूर्त है, मूर्त और अमूर्त का भी संयोग होता नहीं, स्थूल और सूक्ष्म का साक्षात संयोग नहीं अनुभव में आ सकता,
और तीसरी बात कहते हैं कि देखो शब्द ही अमूर्त एक दृश्य मूर्ति माने हो गया, किंच शब्द तृतीय क्षण विध्वंसितया आशुविनाशी। और आपने ही निर्णय दिया है शब्द जो है तीसरे क्षण नष्ट हो जाता है, इसे शीघ्र विनाश होने वाला वह शब्द चिरकाल स्थायी चाहिए गिदत्त, और एक दर जो अर्थ है वो चिरकाल स्थायी पदार्थ है। तस्मात एक तो हो गया नष्ट, दूसरा है अनष्ट, ऐसे नष्टानष्ट हो संयोग अघटमान अस्ति, उसका संयोग विघटित नहीं हो सकता। वाच वाचक रूपश्चेत सैव नियमः कुतः यत्तस्य वाचकत्वं हि वाच्यत्वम् अपरस्य तु। वाच वाचक रूपत्वे वाच वाचकतान्वयः यही तक इतश्चास्त्र दूसरी हेतु हमको ले लेंगे फिर शिवैक्यत्व सिद्धि में, सर्वम शिवम की सिद्धि और अशिवैक्यत्व पूर्वक कहते वाच्यवाचक रूप का संबंध हो गया, छोड़ो संयोग संबंध नहीं हो सकता है, किंतु वाच्यवाचक नाम का एक नया संबंध हम कल्पना करेंगे, इसी को ईश्वर ने संकेत कर दिया। ईश्वर का संकेत क्या है, अमुक शब्द से अमुक अर्थ का बोध इसमें, इस शब्द में वाचकता और अर्थ में वाच्यता, ऐसे वाच्य वाचक एक संबंध विशेष की कल्पना ऐसे कर लो। कल सिद्धांत पूछता है सयेश नियम कुतः, अरे ऐसा नियम कहाँ से आगे बता, कि कोई भी एक वाच्य का एक वाच्यार्थ नहीं है, हर एक शब्द का अनेक अर्थ होता है, समस्या तो यह है। आप रूढ़ भी करें है ना, आप जिस अर्थ में किसी शब्द को रूढ़ कर रहे हैं दूसरा व्यक्ति उसी शब्द को दूसरे अर्थ में रूढ़ कर लेता है, या नहीं? आप देख लीजिए साला शब्द है, साला शब्द उत्तर भारतीय क्षेत्र सब गाली मानते हैं, बुरा मानते हैं, साले करके बोलो तो गाली भी दिया बोले, अपने पत्नी का भाई बारे साले साहब बोलना पड़ेगा, साहब बोलो साथ में तब मर्यादा मानी जाए, तो गाली मानी जाए। और वही जाओ उधर बंगाल में, साला शब्द बोला बड़ा आदरणीय शब्द है, अत्यंत आदरणीय है, कि रामकृष्ण परमहंस साला बोलता था सबको, इसलिए उसको सबने आदरणीय शब्द मान लिया, इधर महापुरुष सबको साला बोल रहे हैं तो गाली थोड़ी दे रहे हैं, इसलिए ये शब्द आदरणीय हो गया उनके लिए। इधर शब्द तो वही है, अर्थ भी वही है उसका, लेकिन वाच्य वाचक संबंध में कहीं आपने उसको अच्छा में रूढ़ कर दी, कहीं तो बुरा में रूढ़ कर दिया है। आप बताओ क्या सही है, ये सही केवल जहां जैसी मान्यता चल जाओ वैसे, आपकी मान्यता पर निर्भर हुआ ना, तो शब्दार्थ कोई दम तो कुछ भी नहीं रहा, जहां जो प्रचलित हो जाए वहां वैसा ठीक है, यहाँ शिव बोलेंगे वहां हिव बोलते हैं राजस्थान, सीधे सड़क हीदे हड़क बोलेंगे, साढ़े सात हाड़े हाथ सबको हा उच्चारण करके, सरस्वती में हरस्वती बोलेंगे, कहीं वहां प्रचार हो गया वैसे चल रहा। इसलिए कहते ये भी नियत नहीं है, नियम नहीं हो सकता, बताओ नियम कहां से बनेगा कैसे बनेगा, कि यत् तस्य वाचकत्वम ही वाच्यत्वम अप्रसिद्ध, एक में तो वाचकत्व है दूसरे में वाच्यत्व है, ऐसे वाच्यवाचक रूपता बिना एक वाच्यवाचक रूप अन्वय करने वाला के बिना, वाच्यवाचकता अन्वय के बिना ये कैसे हो सकता है बताओ, ननु शब्दार्थ प्रसन्न वाच्यवाचक भाव संबंध तेन वाचकात एकीकृत शब्दात वाच्य से व्यक्ति बोधो जायते। तब ऐसे जो पूर्व पक्ष ने कहा तो तरी इदम अपि न संभवती, यह भी नहीं हो सकता, यह शब्द से वाचकत्वम वाच्यम तो अन्यस्य, कि एक में शब्दत्व वाचकत्व है शब्द में और अर्थ में वाच्यत्व है, यही सिद्ध नहीं हो सकता। अर्थ को आप वाच्य क्यों कह रहे हैं और शब्द को वाचक क्यों कह रहे हैं, और अमुक शब्द जो वाचक से अमुक वाच्य का ही बोध होवे, यह निर्णय भी आप कैसे करेंगे, स्वयं व्याकरण आदि ही एक ही शब्द को अनेक अर्थ में सिद्ध कर रहे हैं,
अजगो आप तद्धित पढ़ते स्रोगना 15-16 बार बनाया स्रोगना, 15-16 अर्थों में एक ही शब्द बन रहा स्रोगना। सुग्न से आया हुआ, सुग्न को और जाता हुआ सड़क, सुग्न का जो गेट, ये सब सुग्न स्रोगन ही शब्द बनेगा। सुग्न जो पैदा हुआ फल फूल वो भी स्रोगन है। अनेक अर्थ वहां प्रयोग कर रहे हैं, एक शब्द है। तो ये निर्णय कैसे होगा वहां पर ऐसी स्थिति में, एक वाचक का एक ही वाचार्थ होगा, यह तो निर्णय नहीं दे सकते। अतएव संबंध भी निर्णय नहीं हुआ। ये तत्व तदैव संभवती, और यह बात तभी संभव है, वाच्य वाचक भाव जो प्रचलित हो रहा है तब आप उसको स्वीकार करने वाले एक चेतन को मानोगे। वाच्य वाचक और वाच्यता वाचकता रूप संबंध हो अंगीकृत भवित, जब यह संबंध को आप स्वीकार करेंगे तो, नहीं तो नहीं। एष च तत्तारूप संबंध तदेव एकम परम तत्त्वमस्ति। और इस प्रकार का जो वाच्य वाचक रूपता रूप जो संबंध है वह वही है जो एक परम तत्व शिव तत्व है, वही वास्तव इस बीच में चैतन्य तत्व है जो इस बीच बैठा हुआ है। चैतन्य ही दोनों के बीच संबंध है, उस चैतन्य के वजह से हम इन दो शब्दों के संबंध को स्वीकार कर रहे हैं और अर्थ को व्यवहार में लेते हैं। इतना ही नहीं, और भी कारणों से शिव एकत्व सिद्ध होगा, सर्वम एकम शिव सिद्ध हो जाएगा। कैसे? इतश्चास्ति जगत्यैक्यम प्रत्यक्ष ग्रहणादपि स्वलक्षणेन योगित्वाद् व्यवहारस्य सर्वतः लोके चानुपपत्तेश्च प्रमाण व्यवहारगा। इसलिए भी जिस जगत में शिवैक्यत्व है, क्यों? कि प्रत्यक्ष से भी कुछ भी ग्रहण नहीं होता, प्रत्यक्ष अग्रहणादपि, बिना उस एक शिव तत्व चेतन की बिना प्रत्यक्ष का भी ग्रहण नहीं हो सकता। आप कुछ भी ग्रहण कर रहे हैं आंख से, कान से, नाक से, कहीं से भी, वो उस एक चैतन्य की वजह से। उस चैतन्य को हटा दो फिर कौन ग्रहण करेगा? अतएव सर्वत्र एक शिव चैतन्य ही है, दूसरा ही नहीं मानना ही पड़ेगा। प्रत्यक्ष अग्रहणादपि एक तब बौद्ध लोग यहाँ पर आएंगे खड़ा, तो न्यायिक थे अब बौद्ध आए। बौद्ध कहेंगे ना ना कोई जरूरत नहीं, कोई ऐसे कोई नियत नित्य पदार्थ आत्मा मानना चेतन मानना शिव कुछ नहीं है, बोला कुछ मानने की जरूरत नहीं, सब अपने आप में रहते हैं, अपने आप में नष्ट हो जाते हैं, तो क्या जरूरत है कुछ को मानने की वहां? अरे एक नित्य तत्व यदि होता है वही आप यदि हैं, आप बताइए आपके परदादा का नाम क्या? कोई नहीं जानता। उसके दादा का नाम क्या? उसके दादा का नाम क्या? कोई नहीं जानता है। अपने बाप और दादा का नाम याद है ये बहुत है, उससे अगले पीढ़ी को किसी को मालूम ही नहीं रहता। सात पीढ़ी को कौन याद रखे? यदि आप नित्य एक सभी हैं आपको क्यों नहीं याद है? याद रहना चाहिए। इसलिए वैज्ञानिक बौद्ध कहता है सब अपने आप स्वलक्षण है, अपने आप नष्ट होने वाली चीज है। जैसे पानी में क्या हुआ? बुलबुले पैदा हो गए, बुलबुले नष्ट हो गए अपने आप, कुछ देर कर रहे चले ठप, वैसे ही जीव आ रहे जा रहे खत्म हो रहे, अपने आप आते हैं अपने आप चले जाते हैं। इनका कोई हिसाब किताब कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई नित्य तत्व मानने की जरूरत नहीं के लिए, ये अपने आप आएंगे अपने आप जाएंगे। नहीं क्या हिसाब किताब रखना, क्यों कोई ईश्वर मानना, क्यों कोई आत्मा को मानने की जरूरत है? स्वलक्षणेन योगित्वा बौद्ध ने कहा, निर्विकल्प ज्ञान ही प्रमाण है। मतलब क्या? निर्विकल्प ज्ञान वही प्रमाण है। संसार के समस्त पदार्थ निर्विकल्प ज्ञान रूप ही है, स्वलक्षण है, अर्थात नाम जात्यादि संबंध रहित है। क्या हम लोग क्या मानते हैं? ये जगत में हर चीज नाम द्रव्य गुण जाति
संबंध क्रिया इनसे युक्त होता है। वो कहते हैं कुछ भी नहीं है, द्रव्य क्या है वास्तव में, आपके दिमाग का नाम है घट घट, बस दिमाग में तो है, इसके अलावा कोई नाम है, कोई शब्द है, कुछ आपके दिमाग पकड़ा है उतनी ही है। इसे निर्विकल्प ज्ञान है, विषय है ही नहीं, विषय को लेकर सब विकल्प होता है ना, तो विषय ही नहीं है। जब नाम द्रव्य ही नहीं रह गया, हम द्रव्य को ही माने नहीं, द्रव्य में तो गुण रहेगा, द्रव्य में ही चाहती रहेगी, द्रव्य में ही क्रिया होगा, द्रव्य में ही संबंध होगा, वो तो सारे खत्म, जब द्रव्य को हमने उड़ा दिया, वो तो द्रव्य नहीं। जब द्रव्य नहीं है तो क्या मानना, और कुछ भी नहीं, सर्वम शून्य में से ले जाते हो। इन पदार्थों का इसी रूप में ज्ञान होना ही प्रमा है, ऐसे उनका मानना है। तब कहोगे व्यवहार से सर्वतः सर्वदा स्वलक्षण ही व्यवहार से योगित्वा सर्वे करना, बौद्धों का कहना है सर्वतः सब प्रकार से विचार करके देखिए, ये जो है स्वलक्षण के माध्यम से ही व्यवहार का निर्वाह हो सकता है। तो सिद्धांत ही कहेगा लोके च अनुपत्तिश्च, भाई लोक में बात अनुपन्न है, बिना द्रव्य जाति गुण क्रिया आदि का व्यवहार, सविकल्प ज्ञान के बिना व्यवहार होता हुआ नहीं देखा गया, निर्विकल्प ज्ञान को लेकर कोई व्यवहार ही नहीं कर पाता है। इसलिए प्रमा च व्यवहार का, व्यवहार का च प्रमा, इसलिए व्यवहार में जो है वही प्रमा है, निर्विकल्प का नाम प्रमा नहीं हो सकता, सविकल्प का ही नाम प्रमा है। इसकी टीका देखिए, हेतुअंतरम प्रस्तौति, हेतुअंतर को प्रस्तुत कर रहे हैं, इतश्चेति च अप्यर्थ में, च जो अप्यर्थ है इसलिए भी, एक तत्व से अनंगीकार है, एक तत्व यदि नहीं स्वीकार करोगे प्रत्यक्ष ज्ञान असंभविष्या, प्रत्यक्ष ज्ञान भी बिल्कुल संभव नहीं रहोगा। क्योंकि ऐसा क्यों कह रहे हो, कि बौद्ध मत में जगति सर्वे विभावः स्वलक्षणः, बौद्ध मत में जगत में सारे पदार्थ स्वलक्षण है। स्वलक्षण का मतलब क्या, नाम जात्यादि योजना रहिता इत्यर्थ, नाम जाति संबंध आदि सब रहित है। एतेषां भावानाम अनेनैव रूपेण ज्ञानं प्रमा, इसलिए इनके मत में भावों को इस रूप से जानने का नाम ही प्रमा है। अर्थात निर्विकल्पकम कल्पना अपोढ़ ज्ञानम प्रमा, कल्पनाओं से रहित निर्विकल्प ज्ञान का नाम प्रमा है। एक सत्ता स्वीकरणे लोगरम एवं न प्रविलय प्रचलिष्यति, ऐसा उनका मानना ठीक नहीं। क्यों, एक सत्ता को यदि हम स्वीकार नहीं करते हैं तो लोक व्यवहार बिल्कुल प्रचलित नहीं हो सकता। यह तो ही व्यवहार प्रमाधीन है, प्रमा च चित्तत्व, जिसलिए व्यवहार प्रमा के अधीन है, और प्रमा क्या है हमारे मत में, चित्त ही प्रमा है। चैतन्यम प्रमा, शिव सूत्र में आपने पढ़ा था चैतन्यम प्रमा, पहला सूत्र चित्तम मंत्र चैतन्यम आत्मा, वही प्रमा है। इसलिए कहते कि भाई देखो, तच्च यावन नाम जाति योजना कलितम न भवति, जब तक नाम जाति रूप आदि संबंध रहित संबंध युक्त नहीं होता, तब तक जो है ताव व्यवहार स्यापी असंभाविता, तब तो व्यवहार भी बिल्कुल संभव नहीं रहेगा। इतना ही नहीं, उनको कहना है भाई बालमोकादि विज्ञान के सदृश निर्विकल्प ज्ञान होता है, बालमोकादि विज्ञान सदृशी कीदृशी क्रिया सविकल्पस्य योगित्वात् यथा वस्तु ग्रह कथम तेन ज्ञेयमेकमेव वस्तु भिन्ने ग्रह कुतः, यहां तक 83। पूर्व पक्षी बौद्ध का कहना है कि हमारे यहां निर्विकल्प क्रमा उस प्रकार की है जिस प्रकार से गुंगे लोग बात करते हैं, बच्चा बात कर रहा है, व्यवहार कर रहा है कि नहीं, सारे व्यवहार समझ में आ रही है। बच्चा जो बोलना नहीं जानता,
पैदा होकर एक साल तक 6 महीने तक बोलता नहीं है, आप बोलना सिखाते हैं उसको बाद में धीरे धीरे, जब उससे पहले ही उससे सब व्यवहार हो रहे हैं ना, वो रो रहा है, हंस रहा है, मांग रहा है, कुछ हो रहा है, आप भी कल्पना करते हो क्या मांग रहा है और आप देखते हो उसे खुश भी हो जाता है, मैंने उसकी क्या इच्छा थी वो आप समझ रहे हैं, वो क्या संकेत कर रहा है समझ रहे हैं, सब व्यवहार चल रहा है कि नहीं चल रहा है। गूंगे देखो शब्द बोले बिना व्यवहार कर रहे कि नहीं कर रहे, और कौन से शब्द बोल रहा मुंह से, नाम वाचक कोई शब्द निकाला ही नहीं, जब नाम नहीं रहा उसे मुंह से निकली नहीं, मैंने जाति नहीं, गुण नहीं, क्रिया नहीं, संबंध नहीं, कुछ नहीं रहा, और निर्विकल्प उसका व्यवहार सभी तभी व्यवहार हो रहा है। इसलिए आप कैसे कहते हो सभी कल्प ज्ञान से व्यवहार होगा, निर्विकल्प ज्ञान से व्यवहार नहीं होगा। इसलिए हम बौद्धों के अनुसार बालकों के समान, मूकों के समान आदि, बड़े ज्ञानी पुरुष लोग भी ऐसे होते हैं, बोलते कुछ है नहीं, चुप बैठे रहते हैं, उतने से ही अगला समझ लेता है, उनके मन के प्रश्न के जवाब आ जाते हैं। ऐसी स्थिति में पहुंच चुका है, मौन बैठा है, तटस्थ बैठा हुआ है, आपके सारा प्रश्न का जवाब पूछने की जरूरत नहीं। ऐसे भी लोग हमने देखे हैं संतों को, और कहीं ऐसे भी देखा आप गए बैठे, आप बोले ही नहीं, लोगों ने समझ गया आप क्या प्रश्न पूछना चाह रहे हैं, आप क्या मन में लेके आए हुए हैं, क्या चर्चा करना चाहते हैं, कैसे कर लेते हो तो बोल देते फटाक से। हाँ कुछ सिद्धि है ना, आपके मन के साथ तादात्म्य कर लिया उन्होंने, तादात्म्य किए बिना ही आप कैसे बोल सकते हैं, तादात्म्य कर रहे हैं तभी तो जान रहे हैं आपके मन क्या प्रश्न उठ रहा है, हम समझ रहे आप क्या पूछ रहे हैं, फट से जवाब दे दिया उन्होंने। अलग अलग स्तर है ना साधकों का, आज छोटे मर्ज को देखता था बोलते ही नहीं, आप गए बैठे प्रश्न लिए हुए आपको जवाब मिल गया, आप बिना बोले संतुष्ट होकर निकल जाएंगे, हमारा जीते है उनको बोलने की जरूरत, रामन जी हमारे जीत समझ लेते आप क्या प्रश्न उठाने वाले हैं, पहले उसके जवाब शुरू कर देते। ऐसे से महापुरुष हैं ऐसी बात नहीं है, अपने सत्यांग गुरु जी तो बड़े योगी थे, तो मान हम लोग यहाँ रसोई घरों कुछ बात कर रहे हैं, संशय कर रहे हैं कोई बात हो रही है, हमने वहां पता लग जाता था, चलो लोग आज वहां पर घमासान हो रहा है कचर अचर कोई बात को लेकर के, और वो क्या करते थे, या तो वॉकिंग करते सुन झटिती आ जाएंगे स्वयं, और स्वयं है नहीं, स्वयं ऑस्ट्रेलिया में है, और यहाँ मुंगेर भारत में खचर खचर हो रहा है, कैसे शांत करें, काम निकालने आगे, वो क्या करेंगे उसी समय किसी को कह देंगे फोन कर दो, वहाँ किसको उन्होंने कहा फोन करो केवल, वो फोन की आवाज़ सुना जहाँ बैठा फोन लगाए हैं, फोन आपने उठाया, हेलो कौन बोल रहे हैं, कोई नहीं आवाज़ नहीं, उन्होंने काट दी वहाँ और रख दिया, बाद में क्या है चर्चा खत्म, अपने आप बैठ गया सब कहानी खत्म हो गई, अरे क्या हो गया आप तो गजर गजर हो रहा था, इतने माध्यम से ही वो शांत कर देते, कई चमत्कार स्तर के देखे। इसलिए ये जो चीजें हैं कि कहते हैं कि भाई कोई जरूरी होता है वाच्य वाचक बहुत निर्विकल्प ज्ञान से व्यवहार होगा होगा, बहुत होंगे पकड़ है, तब से सिद्धांत ही कहता है लेकिन वो जो बाल मूर्खादियों के द्वारा क्या कार्य हुआ बताओ, कीदृशी क्रिया और कौन सा कार्य संपादन हुआ है, कोई ना कोई कोई कार्य संपादन किए बिना वह व्यवहार कैसे हो सकता है, कुछ ना कार्य संपादन हुआ, वो चाहे गुरु ने अपने संकल्प से बहुत जवाब दे दी या मन से तादाद होकर जान लिया कि शक्ति का प्रयोग किया, चाहे कोई सी भी हो कोई तो तरीका किया है। हम आपसे पूछते हैं निर्विकल्प ज्ञान से कौन सी क्रिया हुई, मुख भी हाथ तू चला रहा बोलता कुछ करता रहता, मुंहों का समाचार आता है देखिए, वो हम पहले जैसे 90-91 में देखे थे तो वो बड़ा अच्छा लगता था, ऐसे वीपी सिंह और ठीक उल्टा बोलते थे, पीवी नरसिंह राव बोलना है पी वी यू मैंने नर और सिंह नरसिंह, वो क्या है प्रधानमंत्री, देश का
प्रधान। कोई भाषा नहीं होता उनका, वो संकेती भाषा है उनका, और क्या भाषा, कोई अंग्रेजी कहाँ से आ जाएगी वहां। संकेत से तात्पर्य समझ लेते हैं ये क्या कह रहा है, नाम भी समझ ले, समझ ले, फिर उसको अंग्रेजी में आप लोग बोलिए। जैसा अंधों के लिए ब्रेल अक्षर बना दिया, वो यही अंग्रेजी लिखेंगे, फिर लिखेंगे अंग्रेजी लिखेंगे, या कन्नड़ है, हिंदी है, तमिल है, जो जहाँ का गुंगा हो वही भाषा लिखेगा। लेकिन समझना उसे सब संकेत से ही है, फिर वो समझे बात को लेखन में डालेगा, और इसे पढ़ाया जाता है उसको, अरे ये नहीं हमने यूं कहा था, इसका अर्थ नहीं है, क्या है पूछेगा, करेगा तब जब यूं यूं करने का ये अर्थ होता है, मास्टर पढ़ा देंगे, वो पढ़ेगा, अच्छा यूं यूं करने का यूं होता है। इस तरह से उसको भाषा सिखाई जाती है, अंग्रेजी हो चाहे कोई भी हो, वो भाषा में लिखना, संकेतों को अक्षरों में लिखना सिखाया जाता है, पहले संकेत समझाया जाता है उसको, ऐसा संकेत करोगे तो ये अर्थ होगा, ये समझा के उसको भाषा लिखने का भी सिखाया जाता है। और अंधों के लिए इसलिए, दूसरे और तो लिख नहीं सकते ना, संकेत देख सकते हैं समझ सकते हैं, इसलिए उनके लिए सुनने के अंदर उनको काम चलाना है। और उन्होंने एक शब्द सुनाया और हाथ को यूं घुमा दिया, ये जो सुना उसका ये है, और फिर सेव दे दिया हाथ में, सेव सुना उसको ब्रेली में सेव ऐसे लिखा जाता है, और सेव ये चीज होती है, हाथ से अनुभव करा दिया। इस तरह से उनको भाषा सिखाना पड़ता है, चीजों का ज्ञान दिलाना पड़ती है। लेकिन शुरुआत इनका कहना है निर्विकल्प, तब हमने कहा कि निर्विकल्प में भी तुम जो कह रहे हो वास्तविक निर्विकल्प नहीं है, मुख में भी, गुंगा बाल में भी, और अंध्यादि में भी, वहां भी क्रिया हो रही है। लेकिन तुम बौद्ध लोग कौन सी क्रिया मानते हो बताओ, क्या कार्य सिद्ध हो रहा है वहां? सविकल्पस्य योगित्वा, क्योंकि बिना सविकल्प के योग का कोई भी कार्य सिद्धि नहीं हो सकता, क्रिया संपादन नहीं हो सकता। यथा वस्तु ग्रह गतम, इसे बताओ यह वस्तु के यथार्थ स्वरूप का ग्रहण कैसे होगा बिना सविकल्प का? तेन ज्ञेयम् एकमेव वस्तु, इसलिए ये सारा संसार ज्ञेय एक शिव नाम का वस्तु है। भिन्न ग्रह कुतः, यदि भिन्न भिन्न होते इनका ज्ञान ही कैसे होता, मैंने नहीं हो सकता था। श्लोक का मूलार्थ हुआ, अब टीका में आई। यदि उच्यते बाल मुखाद विज्ञान सदृश निर्विकल्पकम तदेव उत्थाप्य स्वपक्षम दृढ़यति, उसको उठा करके अपने पक्ष को दृढ़ करने के लिए सिद्धांत कहता है। यच्युक्त निर्विकल्प से लक्षणम तस्य क्रिया मैंने कार्यम व्यवहार इति यावत्, जो आपने निर्विकल्प कहा था उसका कार्य मैंने उससे व्यवहार कैसे होगा बताइए, की दृश्य मन केन रूपे निर्वहित, किस रूप से निर्वाह होगा बताइए। बौद्ध सम्मत निर्विकल्प ज्ञान लोकवर अनुपत्तिर्थ, कहने का मतलब आपके सम्मत निर्विकल्प ज्ञान को लेकर के व्यवहार ही नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि लोक व्यवहार आय सविकल्प से योग आवश्यक, लोक व्यवहार के लिए सविकल्प ज्ञान का होना आवश्यक है। कृते च सविकल्प योगे वस्तुना वास्तविक स्वरूप आवृतम भवति, क्योंकि सविकल्प का योग किए जाने पर वस्तु का जो वास्तविक स्वरूप है वो आवृत हो जाता है। कृते च सविकल्प योगे, उनके भाई प्रश्न उठा फिर एकत्व क्यों नहीं दिख रहा, इसीलिए जैसे सविकल्प होने लगता है उसके एकत्व छिप जाता है। माने आपने वो घड़ा उसमें घटत जाति उसके आकार ये सब जैसे सविकल्पता ग्रहण करने लगते हैं क्या हो जाता है, उसके शिवत्व जो था वो छिपने लगता है। इसलिए हम जब संसार व्यवहार जब करने लगते हैं, द्रव्यदि गुण कर्म आदि को लेकर व्यवहार करने लगते हैं, तो हमें शिवत्व को बोध नहीं रहता। या तो शिवत्व का ज्ञान होगा या तो संसार का ज्ञान होगा। जैसे संसार का ज्ञान होने लगता सविकल्प, वो शिवत्व गायब हो जाता है, वो कौन सा हो जाता है। यदि वो उसी के प्रकाश से हमें सविकल्प कर रहे व्यवहार और वही इस रूप में देख रहा है, लेकिन उसी को हम
गोल कर लेते, भूल जाते, छिपा लेते, या छिप जाता है। इसलिए कहते हैं कृतेच सविकल्प योग है वस्तुनो वास्तविकम स्वरूपम आवर्तम भवति तथा भूते च कथम वस्तुनो यथार्थम ज्ञानम स्यात्। ऐसा हो जाने पर बताओ वस्तु का यथार्थ ज्ञान कैसे होगा। तस्माद् इदं मन्तव्यं यद् एकयो पदार्थो ज्ञेय रूपेण वर्तमानः। इसलिए यह निश्चय करो यह एक ही पदार्थ है, शिव ही है, वही अनंत ज्ञेय और ज्ञान ज्ञाता आदि त्रिपुटी रूप में विभक्त होकर भाषित होता है। वर्तमान स्वविमर्श सत्या लोक व्यवहाराय, अपनी विमर्श की सत्ता के द्वारा, ज्ञान सत्ता के द्वारा, ज्ञान और सत्ता के द्वारा लोक व्यवहार के लिए तेन तेन रूपेण प्रकाशते घटपट्टादि अनंत रूपेण प्रकाशित होता है। पदार्थानां परमार्थ तो भिन्न स्वीकार है, और ये पदार्थों का परमार्थ दृष्टि वास्तविक परमार्थ तो मैंने वास्तविक भेद को यदि स्वीकार करने लगो, स्वीकार ही कर गए हो गया। ग्रह मैंने ज्ञानम कुता अस्मात, ज्ञान कैसे पैदा होगा बताओ, ज्ञान ही पैदा नहीं हो सकेगा। न कदापि भविष्यति, कभी ज्ञान पैदा नहीं। यदि वास्तविक भेद होगा, एक दूसरे के संबंध के लिए एक चैतन्य नहीं है, चैतन्य अनंत रूप धारण के नहीं मानोगे, फिर तो किसी का ज्ञान भी नहीं हो पाएगा।